हेलो फ्रेंड, वेलकम टू जॉनटेक। आज हम मिसफायरिंग के बारे में देखेंगे। एक्चुअली मिसफायरिंग होता क्या है। समस्या ये है कि स्टूडेंटों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि समझने में कि सर मिसफायरिंग और डिटोनेशन को हम किस तरह से अलग अलग करें। मैं कहूँ कि बेटा मिसफायरिंग और डिटोनेशन दोनों अलग अलग चीज़ हैं। पेट्रोल इंजन में मिसफायरिंग और डिटोनेशन दोनों अलग अलग चीज़ हैं। पेट्रोल इंजन में ही मिसफायरिंग होता है, पहले तो आप ये ध्यान दें, केवल पेट्रोल इंजन में ही मिसफायरिंग होता है। मिसफायरिंग होने का कारण क्या होता है? क्या हो रहा होता है कि जैसे हमने कोई साइकिल चल रहा है, उसमें हमने कंबशन किया और कंबशन के कारण उसका टेम्परेचर इंक्रीज़ हो गया, और कंबशन के कारण टेम्परेचर इंक्रीज़ होगा तो कुछ फ्यूल पार्टिकल जो जलेंगे, तो कार्बन पार्टिकल जो जल गए हैं वो कार्बन पार्टिकल एग्जॉस्ट बॉल के थ्रू बाहर निकल रहे होते हैं। अब ये कार्बन पार्टिकल है रेड हॉट कार्बन पार्टिकल। अब हमारे पास दो रास्ते होते हैं, या तो एग्जॉस्ट बॉल पर ये चिपक गए हैं और जैसे एग्जॉस्ट बॉल खुलेगा तो वो कंबशन चैम्बर में गिर जाएंगे। दूसरा क्या है कि ये सिलेंडर की सरफेस पर ही चिपक जाते हैं। अब ये कार्बन पार्टिकल है रेड हॉट कार्बन पार्टिकल, बहुत ज़्यादा इनका टेम्परेचर है। जो नेक्स्ट साइकिल आने वाली है, नेक्स्ट साइकिल में जैसा कंप्रेशन स्ट्रोक होगा तो कंप्रेशन स्ट्रोक में टेम्परेचर ऑब्वियसली बढ़ता है, हम जानते हैं, और इन कार्बन पार्टिकल्स का टेम्परेचर पहले से ज़्यादा है और कंप्रेशन स्ट्रोक में और टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो पिस्टन के टीडीसी पर पहुंचने से पहले या फिर स्पार्किंग होने से पहले ये ब्लास्ट कर जाते हैं, जिसको हम मिस फायरिंग या फिर प्री इग्निशन बोलते हैं। इसी चीज़ को मैं आपको वीडियो के माध्यम से, एनिमेशन के माध्यम से बताऊंगा, जिससे कि हम क्रिस्टल क्लियर कर पाएँ। दूसरा इसका क्या रास्ता होता है, दूसरा मिसफायरिंग होने का क्या वे होता है, क्यों मिसफायरिंग होता है? दूसरा होता है कि आपका जो स्पार्क प्लग है वो ही इस रेड हॉट कार्बन पार्टिकल की तरह बिहेव करने लगे, कि स्पार्क प्लग ही इतना ज़्यादा गर्म हो जाए, स्पार्क प्लग का हीट का फ्लो बहुत प्रॉपर नहीं हो रहा होगा, तो स्पार्क प्लग ही इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है कि यही आपका रेड हॉट कार्बन पार्टिकल की तरह बिहेव करने लगता है। जैसा मैं यहाँ से कहूँ, ड्यू टू फॉर्मेशन ऑफ लोकलाइज ओवरहेड स्पोर्ट, लोकलाइज ओवरहेड स्पोर्ट बनता है, जो जिसके कारण प्री इग्निशन होता है। जो कहाँ कहाँ हो सकता है? स्पोर्ट विच माइट अकर एट स्पार्क प्लग, जो स्पार्क प्लग में हो सकता है। कंबशन चैम्बर डिपॉजिट, कंबशन चैम्बर में डिपॉजिट हो सकता है। बाय द और द एग्जॉस्ट बॉल, या फिर एग्जॉस्ट बॉल पर, या फिर एग्जॉस्ट बॉल के द्वारा कंबशन चैम्बर में डिपॉजिट हो सकता है। ड्यू टू विच इग्निशन माइट अकर, इसके कारण इग्निशन हो जाता है बिफोर पासिंग द स्पार्क, स्पार्क के पहले से, स्पार्क होने से पहले ही क्या हो जाता है, यहां पर कंबशन हो जाता है। दिस इग्निशन इज कॉल्ड द प्री इग्निशन और मिस फायरिंग। ये इग्निशन प्री इग्निशन या फिर मिस फायरिंग कहलाता है। इसको मैं आपको एनिमेशन से समझाता हूं कि किस तरह से मिस फायरिंग होता है, किस तरह से प्री इग्निशन होता है। देखो, ये आपके पास है इनलेट वॉल, ये है आउटलेट वॉल। आउटलेट वॉल में ही जो हमारे पास एग्जॉस्ट जो गैसेस हैं वो बाहर की तरफ निकलती हैं। आउटलेट वॉल से ही एग्जॉस्ट गैसेस बाहर की तरफ निकलती हैं। अब आउटलेट वॉल से एग्जॉस्ट गैसेस बाहर की तरफ निकल रही हैं, ऑब्वियसली जो एग्जॉस्ट गैसेस हैं उनका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि कंबशन के बाद हो रही हैं। तो यहाँ पर ये कार्बन पार्टिकल्स होते हैं, ये कार्बन पार्टिकल्स हैं, ये कार्बन पार्टिकल्स रेड हॉट होते हैं। तो क्या होता है, कभी कभी ये एग्जॉस्ट बॉल से जो चिपके हुए हैं ये कार्बन पार्टिकल नीचे की तरफ गिर जाते हैं, जो कि कंबशन चैम्बर में डिपॉजिट हो जाता है। अब कंबशन चैम्बर में डिपॉजिट होगा तो जब हमारा कंप्रेशन स्ट्रोक चल रहा होगा, जो नेक्स्ट साइकिल का कंप्रेशन स्ट्रोक चल रहा होगा, ये कार्बन पार्टिकल जिनका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है तो ये पहले ही ब्लास्ट कर जाते हैं, इसको हम प्री इग्निशन बोलते हैं। तो देखो, यहाँ से कार्बन पार्टिकल यहाँ पर डिपॉजिट हुए, कार्बन पार्टिकल यहाँ पर डिपॉजिट होंगे, और डिपॉजिट होने के बाद नेक्स्ट साइकिल की हम तरफ जा रहे हैं। ये नेक्स्ट साइकिल है हमारे लिए। नेक्स्ट साइकिल में जैसे हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं, इस स्ट्रोक में ऊपर की तरफ जा रहे हैं, यहाँ पर कार्बन पार्टिकल एक बैठा हुआ है, तो स्पार्किंग होने से पहले ही ब्लास्ट कर जाएगा। ये स्पार्किंग होने से पहले ही ब्लास्ट कर जाएगा। ये कार्बन पार्टिकल देखो ब्लास्ट कर गया स्पार्किंग होने से पहले ही। ये तो इसका पहला कारण है मिसफायरिंग होने का। मिसफायरिंग होने का ये पहला कारण है। मिसफायरिंग होने का एक दूसरा कारण भी होता है, जो कि स्पार्क प्लग के कारण डेवलप होता है। ये मेरे पास स्पार्क प्लग है। स्पार्क प्लग में इस तरह की पोजीशन होती है, जो हीट डेवलप होती है वो इस तरह से फ्लो करने की कोशिश करती है, जिससे कि हीट आसानी से बाहर की तरफ निकल जाए। लेकिन फ्रिक्शन के कारण यहाँ से ये इंक्रीज़ कर जाता है, ये वाली लेंथ इंक्रीज़ करेगी, जहाँ ये सिस्टम लगा हुआ है स्पार्क प्लग का, वहाँ पर अब हीट जाने लग जाएगी। अब स्पार्क प्लग के अंदर ही इस पार्ट में हीट जाने लगी है, तो स्पार्क प्लग का जो नीचे वाला पोर्शन है, जो कंबशन चैम्बर में है, वो रेड हॉट हो जाता है। रेड हॉट जो ये रेड हॉट हो जाता है, तो यही अब जो रेड हॉट कार्बन पार्टिकल है उसकी तरह बिहेव करने लगता है। मतलब जैसे ही हम कंप्रेशन स्ट्रोक में ऊपर की तरफ जाएंगे, मैं इसको दोबारा दिखाता हूं। जैसे ही हम कंप्रेशन स्ट्रोक में ऊपर की तरफ जाते हैं,
कंप्रेशन स्ट्रोक में जैसे ही मैं ऊपर की तरफ जाता हूं तो टीडीसी पर पहुंचने से पहले ही ब्लास्ट कर जाता है, और यही क्या कहलाता है, मिस फायरिंग या प्री इग्निशन कहलाता है। ये क्या कहलाता है, मिस फायरिंग या प्री इग्निशन। तो मैंने यहां से कहा मिस फायरिंग और प्री इग्निशन होने के दो कारण हैं। एक तो कारण क्या है कि रेड हॉट कार्बन पार्टिकल डिपॉजिट हो गए सिलेंडर में या फिर एग्जॉस्ट बॉल से। दूसरा, आपका स्पार्क प्लग ही रेड हॉट कार्बन पार्टिकल की तरह बिहेव करने लगा, जैसे मैंने यहाँ कहा माइट अगर एट द स्पार्क प्लग और डिपॉजिट इन कंबशन चैम्बर, या कंबशन चैम्बर में डिपॉजिट हो जाते हैं। ये होता है मिस फायरिंग। और डिटोनेशन अलग है। डिटोनेशन में क्या होता है कि दो फ्लेम फ्रंट आपस में टकराती हैं, एंड चार्ज ब्लास्ट करता है तो फ्लेम फ्रंट आपस में टकराती हैं, तब डिटोनेशन होता है। मिसफायरिंग में जो लॉसेस होते हैं, मिसफायरिंग के दौरान जो लॉसेस होते हैं वो एक साइकिल के वर्क डन के बराबर लॉस हो जाता है। एक साइकिल में जितना वर्क डन मिलेगा उतना हमें लॉस हो जाता है जब मिसफायरिंग हो रहा होता है सिस्टम में। दैट इज द मिसफायरिंग। थैंक यू।